same eco-friendly because we are not distributing. Correct. Single note. Oh, single note did it. No, I'm sure it's only done it. That note is given to everyone. Oh, Sahar. And... Lahan. आने दाम को नहीं त्यांचे माईक हेच आहेत हे सगळे त्यांचेच माईक आहेत. आपल्याला एक माईक पाहिजे होता त्यांनी ऐकावं. येत आहेत ना लोक ऑन दी 24th of April एव्हरी इयर. दिस इज दी 76th इयर फॉर विच दी पुण्यतिथी दी मेमोरियल डे इज बीइंग ऑब्झर्व्ड. So this year too, like every year, we will be giving out awards across the board to various super achievers and luminaries from various fields. I will just now read out the details to you regarding the program of this year. The function, the Master Dinanath Mangeshkar Smriti Pratishthan's Master Dinanath Mangeshkar Punyatithi Memorial Day function will be held on the 24th of April, as it is every year, at the Shanmukhanand Hall at Sion, Mumbai. The Right Honourable Minister, Shri Nitin Gadkari Ji, will be presiding over the function. And this is the 76th year that the Punyatithi is being observed, the Memorial Day is being observed. Our trust has been active since its inception in 1988, so which makes it that it is now has completed its 29 years and it is in its 30th year of work. This year the Master Dinanath Mangeshkar Awards which have been conferred on the various people, I'll begin with the first this thing. The Master Dinanath Mangeshkar Award for Excellence in Music is being conferred upon the legendary Sarod Maestro Padma Vibhushan Ustad Amrit Ali Khan Sahab. The Master Dinanath Mangeshkar Award for a lifetime contribution to music is being conferred upon none other than the living legend Honorable Asha Aunty Ashatai Bhosle. The Master Dinanath Mangeshkar Special Award for an outstanding contribution to cinema is being conferred upon the extremely versatile and, in my opinion, truly a legend, Anupam Kher Sahab. The Master Dinanath Mangeshkar Award for Outstanding Contribution to Theatre is being conferred upon Shri Shekhar Sen, the very well-known and very well-respected theatre personality. The Master Dinanath Mangeshkar Award for Excellence in Social Entrepreneurship is being conferred upon Mr. Dhananjay Datar of Dubai. The Vag Vilasini Award, which is the Master Dinanath Smriti Pratishthan's award for excellence in literature, is being awarded to, I think, a person who is very close to every music lover's heart, the great lyric writer and poet Yogesh Ji. Kavi Yogesh, his name is Yogesh God, but he goes by his name Yogesh in the films that we've been seeing all over the year. Our ex-trustee who unfortunately passed away, Mr. Sriram Gokte, there is a award in his name, so it is the Master Dinanath Mangeshkar Smriti Pratishthan's Sriram Gokte Award for Journalism. So this year it is being conferred upon Shri Rajiv Khandekar Ji. The Mohan Vag Award for the best theatrical production of the year is being conferred to the play called Ananya for the best drama of the year. And the Master Dinanath Smriti Pratishthan's Asha Bhosle Award is being conferred upon to Mrs. Mary Belly Homji, the chairperson of the Central Society of Education
for the deaf, for her social cause and contribution to the progress of the hearing impaired for the general public. So these are the awards that are being conferred upon this year. Once the award ceremony is over on the 24th of April, this will be followed by a concert of three absolutely legendary people from their field. Pandit Birju Maharaj, the great Kathak maestro, Pandit Ajay Chakravarti ji, the great Indian vocalist, classical vocalist, and Pandit Anando Chatterjee, the truly a living legend of tabla. So all these three great maestros would be performing together, and that is the concert that will be held following the award ceremony. So this is what we would be doing on the 24th of April this year. Any other point, Raviji, that you would like me to mention? With this award, we are going to give four awards to the... The Master Dinanath Mangeshkar Pratishthan's the Mohan Vagh Award is being given to Suyog and the theatre and the producers of the theatrical play Ananya. The director is Mr. Pratap Phad, and the actors are Pramod Pawar, Siddharth Bodke, and the actress is Rutuja Bhagwe. For the special award declared. Yeah. This is the special award that has been declared this year. Sir, this is for actors and actresses. Yeah. Yeah. You are talking about Ananya? The Ananya. Ananya, yeah. For Ananya, it is for the actors and the actresses, actress as well. Regarding the activities of the trust, if anybody wants to ask us anything, or regarding the award ceremony or the concerts this year, if anybody would like to ask something, we are open to any questions. Baba and I can say two lines. Yeah, sure. Baba, tumhi ani bayu dar zara kai tari bolla tar. Marathi mein de. Bole. Ab bole. Vichara. बाबा त्यांची इच्छा आहे की तुम्ही थोडंसं आजोबांबद्दल आणि किंवा आपण पुण्यतिथी एवढे वर्ष दिली आणि तुम्ही सगळे साजरे करताय तर त्याच्याबद्दल काहीतरी बोला तुम्ही आणि बहिणी हिंदी बात करूया मराठी में जो ठीक लागेगा मराठी लोक किती मराठी बाकी तर हिंदी काहीतरी बात करते एअर कंडिशनरचा आवाजाचा त्रास होत असेल तर आपण बंद करू का ते महेश एसीज बंद कर दो प्लीज थँक्यू हो तर महेश वहां के पंखे लगा देना ताकि गरम न हो जाए तो इसमें सबसे बहुत बड़ी बात ये कहने लायक कि 1942 मतलब 75-76 साल पहले मेरे पिताजी की पुणे में डेथ हुई मास्टर दिनानाथ जो ड्रामा कंपनी के बहुत बड़े गायक थे मालिक भी थे और बड़े एक्टर थे और तब लता जी जिसको आप लता मंगेशकर कहते हैं हम जिसको दीदी कहते हैं वो सिर्फ 11 साल की थी तो 11वें साल में ये पुण्यतिथि शुरू की उसने और आप लोगों के आशीर्वाद से और सब लोगों के प्रेम से 75 साल से हम लोग ये पुण्यतिथि मना रहे हैं फिर हमारे बाद भी किसको बंद नहीं पड़नी चाहिए चलनी चाहिए इसलिए अपने मास्टर दीनानाथ स्मृति प्रतिष्ठान मतलब ट्रस्ट क्या आयोजित किया और वो ट्रस्ट गए 28 साल से ये पुण्यतिथि कर रहा है उसमें 10 बड़े अच्छे लोगों को हमें अवार्ड देते हैं बहुत अच्छा प्रोग्राम रखते हैं और मेरे जो बाजू बैठे हैं मिस्टर अविनाश प्रभावकर ये बहुत कम टिकट रख के इस शो को करते हैं इसलिए कि इतना कम टिकट में इतना बड़ा खर्चा करना नामुमकिन है फिर भी वो करते हैं ये शो तो मैं उनके बहुत आभारी हूँ ट्रस्ट की तरफ से अविनाश प्रभावकर जी मतलब 28 साल में से कम 20 साल तो ये कर रहे हैं मेरे साथ था और मैंने लिस्ट लाई है मुझे पता नहीं मगर गए 28 साल में
हिंदुस्तान के सभी बड़े दिग्गज लोगों को हमने प्राइज दिया हुआ है। तुम्हें अंडी लिस्ट, हाँ बाबू तुम्हें लिस्ट आ लीजिए अपने देता है 28 वर्ष कह दीजिए 28 वर्ष। अगर आप कहो तो मैं नाम पढ़ूँ। हाँ प्लीज प्लीज। बहुत बहुत जरा जी इस लिस्ट में बहुत बहुत सारे हिंदुस्तान के तो जितने उम्दे हमारे अभिनय और अभिनय क्षेत्र में हैं, कलाकार क्षेत्र में हैं, तो आदरणीय अमिताभ बच्चन जी, आदरणीय दिलीप कुमार साहब, आदरणीय शिवाजी गणेशन जी, आदरणीय एम एस सुब्बलक्ष्मी जी, द ग्रेट फ्रीडम फाइटर कैप्टन लक्ष्मी, फिर मेनका गांधी जी, तो कई मतलब ऑलमोस्ट 100-150 नाम हैं। अगर आप चाहें तो मैं इसकी एक कॉपी सर्कुलेट कर सकता हूँ इफ़ यू वुड लाइक टू नो। सर दो पर्चे भर गए हैं, इतनी बड़ी लिस्ट है, अगर आप चाहें तो इसका ले सकते हैं। हाँ ये मिल गया आपको, सॉफ्ट कॉपी आपको भेजिए मैंने। तो आज तक कितने लोगों को प्राइज दिया है और आप लोग ऐसी सहायता करेंगे तो फिर आगे और अच्छे प्राइज देंगे इससे भी। अनन्या नाटक बघून अनन्याला का दिलं? हां अनन्याला मध्ये एक दुर्बळ मुलगी म्हणजे तिचे हात नाहीये, ती अपंग आहे, तिला फक्त सहानुभूती घरचे लोक दाखवू शकतात किंवा सबाश पण अशा अवस्थेत ती आपल्या व्यंगावरती मात करते आणि जी कामं हात करतात ती कामं ती पायारी करायला लागते आणि त्यात परत ती त्या परिस्थितीत जाते की जे परिस्थिती ज्या लग्नाच्या आधी होती किंवा तिचे हात नसताना होते। म्हणजे समाधानक असं काहीतरी संदेश देणारं नाटक आहे ते। आयुष्यात निराश होऊ नका, निराशावरती मात करा आणि काहीतरी उभं राहून दाखवा परत। आता एक मोठा संदेश आहे आणि त्यातली जी मुलगी आहे तिला अभिनयाचा किती चान्स आहे असं मी सांगू शकत नाही, कारण तिला सगळी जरा सर्कसच करावी लागते, कारण दोन्ही हात नाही, दोन पायानेच्या सह करावं लागतं आहे, लाईट लावणं, जेवण जेवणं, सगळे जे अपंग लोक करतात कामं ते ती सगळी करते, तर तो तिचा एक अतिशय अवघड अशी ती भूमिका आहे, तिने फार चांगल्या रीतीने पार पाडली आणि दिग्दर्शकाने ते फार चांगल्या रीतीने घेतलेले आणि कुठे मेलो ड्रामा येऊ दिलेलं नाही, कुठे उगाच वाक्य टाकलेले, उगाच रडारने टाकलेले, संघर्ष दाखवलाय त्या मुलीचा। थोडक्यात मी तुम्हाला माझ्यावर सांगतो की माझा एक पाय खराब आहे पहिल्यापासून, तर असे अपंग माणसं कसं संघर्ष करतात त्यात ते दर्शन आहे त्याच्यामध्ये, ते मला अधिक जवळच वाटलं की हो एक पाय नसता तरी माणूस काय काय करू शकतो, तिचे दोन्ही हात नाही आहे ती काय काय करू शकते। आता एक मोठा समाजाला संदेश आहे, तुम्ही नैराश्य घेऊ नका, गंगातनं उठा आणि काहीतरी करून दाखवा आणि त्याप्रमाणे ती नायिका करते, त्यासाठी तिला प्राईज दिलं आणि म्हणून डायरेक्टरला प्राईज दिलं, म्हणून लेखकाला प्राईज दिलं, म्हणून वडिलाचं काम करणाऱ्या माणसाला प्राईज देण्यासाठी दिलेले, की त्या आपली मुलीची एवढी अवस्था बघून ते खचत नाही, ते उगाच रडत नाही, ते तिला धीर देतात, असं कारण ते सगळ्यांना प्राईज मुद्दाम दिल्या। बाकी अन्य नाटकं पण चांगली आहेत, त्यामध्ये हा एक चांगला संदेश आहे आणि रंगमंचावरती फार वेगळा प्रयोग आहे, दोन हात नसलेली मुलगी 2 तास ते काम करते नुसतं पायाने, मोठा संदेश आहे, मोठा चांगला प्रयोग। पुढच्या नाटकांकडे करू, पण कधी कधी काय असतं की नाटकांचा विषय चांगला असतो, नाटक फार चांगलं असतं,
पण ते सादर करणारे लोक ठिकठिकच असतात असं पण असू शकतं. पण असे असू शकतं की नाटकाचा विषय छोटा आहे पण तो अतिशय चांगल्या रीतीने कलाकारांनी साकार केला. तर हा एक प्रयोग आहे प्रतिष्ठानचा, इतके प्राईज दिलेले आहेत, हाही एक प्रयोग होता तो यशस्वी झालेला आहे. आणि सगळ्या पुरस्कार विजेत्यांबद्दल थोडस काहीतरी की नंदाईंना पुरस्कार आहे, अनुपम खेरला आहे. अनुपम खेर माझी अत्यंत आवडते कलाकार आहे आणि यावर्षी आम्ही दोघांनी म्हणजे मी आणि दिदीनी खूप हृदयातलं सांगितलं की नाही आपण यावर्षी अनुपम खेरजींनाच देऊया आणि लकीली त्यांनी हो म्हटलं आणि ते आता 24 तारखेला येणार आहे. आणि बिरजू महाराजांविषयी काय बोलायचं, त्यांचा पहिला कार्यक्रम बघून मी इतके खुश झाले होते की मी माई म्हणजे आई आणि घरच्या सगळ्या लोकांना कार्यक्रमाला घेऊन गेले होते. पण आता ते उभं राहून डान्स करतात का रे? लिमिटेड थोडंसं उभं राहून पण करतात आणि नंतर बसून ते हावभाव करतात. तर ते मला बघायची खूप इच्छा होती आणि यावर्षी ती माझी इच्छा पूर्ण होणार आहे. आणि त्यांचं नाव अमजद अली खासावांच्या तर घरी पण मी गेले होते. ते उत्तम वादक आहे त्याच्याविषयी काहीही संदेह नाही. आणि त्यांना अवॉर्ड द्यायला थोडा उशीरच झाला होता आम्हाला, पण दिलं त्यांना अवॉर्ड, याचा मला खूप आनंद आहे. आणि अजय जी तो आमचे भावासारखे आहेत, त्यांचं गाणं मी एकदा ऐकलं होतं, खूप सुंदर गातात ते आणि पतियाला घरांतनं गातात त्यामुळे जास्त मला आवडतं. आणि ते गाणारे ठुमरी आणि त्याच्यावरती बिरजू महाराज जी डान्स करणार आहेत हे ऐकून तर मला खूपच आवडलेलं आहे. खूप नवीन प्रयोग बघायला मिळणार आहे. बिरजू महाराज जी खूप म्हणजे सगळेच कलाकार ईश्वराच्या कृपेने खूप आपल्या जवळचेच आहेत सगळे. बिरजू महाराज अनेक वर्ष आपल्या प्रोग्राम्समध्ये सातत्याने परफॉर्म करत आले आहेत आणि तेही दीनानाथ पुरस्काराचे विजेते आहेत अबाउट 15 ते 18 वर्ष आधी. आणि हा हॉल कदाचित आपल्याला आठवत असेल मागच्या वर्षी जरासा वेगळा होता, इकडे थोडं स्टेज होतं आणि जरासा मोठाही असायचा. तर 1971 बिरजू महाराज जी हॅज परफॉर्म्ड इन दिस हॉल ऑल्सो. म्हणजे इतके जुने संबंध आहेत आपले त्यांच्याबरोबर, पण आता हा हॉल जरा बदलला. संगीतकार के जो नाते का जो प्राइज होता है कई लोगों को दिया हुआ है. मतलब जितने शास्त्रीय संगीतकार हैं सिर्फ रविशंकर जी छोड़ के और लाइब्रेरी छोड़ के, इसलिए वो फॉरेन रहते थे उनको वहां से लाना मुश्किल था, वो छोड़ के बाकी सभी जितने दिग्गज कलाकार हैं आप लिस्ट पढ़ सकते हैं उनकी, पंडित जसराज जी से लेके भीमसेन जोशी से लेके सुरेश वाडत्ता तक, मतलब यंग आदमी तक प्राइज हम दे चुके हैं. तो इस साल ये मेरी कल्पना है, इससे मैं बोल रहा हूँ, मुझे ऐसा लगा कि आशा जी को भी देना चाहिए. तो पहले तो नाराज कर रही थी उसे कि घर का प्रेम मैं कैसे लूँ, तो मैंने कहा नहीं लो, इसलिए कि ये मास्टर दीनानाथ मंगेशकर नाम का प्राइज है और तुम लो. और इस साल सबसे नई बात ये है कि आशा जी आके प्राइज ले रही है, उसको आप कुछ भी कह सकते हैं, मास्टर दीनानाथ पुरस्कार बोलिए, जीवन गौरव पुरस्कार बोलिए, विशेष पुरस्कार बोलिए, तो वो आ रही बहुत बड़ी बात है. शहरों में खेर जी भी आ रहे हैं, बड़ी बात है. अमजद अली आ रहे हैं, वो भी बहुत बड़ी बात है. और सबसे बड़ी बात मैं आपको ये कहना चाहता हूँ कि ये आपको इस बात को एहसास करना चाहिए, इस बात को आपको सोचना चाहिए कि मास्टर दीनानाथ जाके 75 साल हो गए उनकी लड़की लता मंगेशकर और हम सब परिवार वाले. ये पुण्यतिथि बहुत प्यार से मनाते हैं और 42 साल में जब फादर की डेथ हुई
जो आपने पहले पुण्यतिथि कही वो तो इतने छोटे हॉल में की, जिससे कहता हमारी हालत अच्छी नहीं थी, दीदी 12 या 13 साल की लड़की थी, तो 20-21 लोग में बैठ के कुछ गाने गा के आपने पुण्यतिथि की। उससे लेके आज तक ये पुण्यतिथि हिंदुस्तान के सबसे बड़े हॉल में की जाती है। मैं 25 साल से शंभुकानंद भी करते हैं हम लोग, और सब इंडस्ट्री के बड़े बड़े लोग आते हैं, संगीतकार बड़े बड़े आते हैं, साहित्यिक बड़े बड़े आते हैं, और अच्छे नाटक हैं उनको हम लोग पढ़ देते हैं। तो मुझे लगता है आप इस बात को ज़्यादा दोहराइएगा कि एक फैमिली अपने पिताजी के लिए कितना कर सकती है, इतना हम लोग कर रहे हैं। उनके नाम से मास्टर दीनानाथ रुग्णालय मतलब हॉस्पिटल वो हमने पुनः बांधा हुआ है, जो कि एशिया का सबसे बड़ा हॉस्पिटल है। ये मेरा कहना नहीं, ये टाइम्स मासिक का कहना है कि सबसे बड़ा हॉस्पिटल और सबसे सस्ता हॉस्पिटल मास्टर दीनानाथ रुग्णालय। फिर ये ट्रस्ट है, फिर थिएटर है उनके नाम से, नांदेड़ में है, पुना में है, पारला में है, उनके नाम से कॉलेजेस हैं। तो जितना पिताजी के लिए दीदी कर सकी उतना उसने आज तक किया है, इसी बात को बढ़ावा देंगे तो मुझे ज़्यादा खुशी होगी। अगर और आपको कुछ पूछना तो पूछो। कार्यक्रमात दीदी उपस्थित राहणार आहेत का? इथे विचारत आहेत की कार्यक्रमात दीदी उपस्थित राहणार आहेत का? एक बात ध्यान में रखिए आप, दीदी की उम्र है 89, तो कभी वो उसको अगर ऐसा लगता है कि मैं जाऊँ तबीयत अच्छी है तो वो आ जाती है। बीच में 2 साल वाकई वो बहुत बीमार थी और नहीं आ पाई। इस साल अच्छी तबीयत है उसकी, तो गए साल तो आई थी वो, और आप प्रार्थना कीजिए कि उसकी तबीयत अच्छी रहे तो वो ज़रूर आएगी। वो क्यों नहीं आएगी, उसका ही तो सब है, हम लोग तो सिर्फ माध्यम है आपको बोलने के लिए, हम जो बैठे हैं यहाँ पे। हालांकि उसके जो बोल है वो मैं आपको सुना रहा हूँ और कुछ नहीं, उसके माध्यम से हम लोग माध्यम बैठे हैं सिर्फ। ये सब कुछ जो खड़ा किया वो उसने के लिए अकेले ने किया है, बस हम उसको काम खींचने का प्रयास करते हैं, आप लोग साथ देते हैं, इससे चल रहा है सब कुछ। गुजराती फिल्मों में सबसे ज्यादा मैंने गाया है, और आशा जी को पुरस्कार देने का, वो आशा भोसले हमारी बहन है ये नहीं, वो एक बहुत बड़ी गायिका है और 60-70 साल वो गा रही है और आज भी गा रही है। उसकी सेवा देख के, प्रदीर्घ सेवा देख के, उसको एक गायिका के नाते उसको जो हम लोग दे रहे हैं पुरस्कार। अगर हमारे घर में 42 में फादर की डेथ हुई और 42 में ही लता जी ने पहला गाना गाया और आशा जी ने पहला गाना गाया, हालांकि बच्चों के गाने गाए हैं पर माइक के सामने पहले खड़े रही वो दोनों जी। उसको 75 साल हो गए हाँ। तो ये भी साल इस साल आता है कि 75 साल उनके गाने के भी और फादर के 76 के भी। तो ये साथ हुआ है। हाँ जी, गांधीजींनी प्रदीर्घ सेवा केली त्यांना भेटतो।
या वर्षी आशा तुला मिळावा म्हणजे विशेष पुरस्कार आहे. आमच्या निधीचा पुरस्कार जो आहे तो आमच्या मुलीखासा त्यांचे पहिलंच पिक्चर ते इतकं छान होतं. त्यांनी त्यात तरुण असताना सुद्धा म्हाताऱ्याच्या वेशात इतकं सुरेख होतं ते. त्याच्यानंतर त्यांनी एक एक जे चित्रपट करत गेले ते त्याच्यामध्ये खूप छान छान रोल करत गेले. काही कॉमेडी पण केली म्हणजे जे मिळेल ते त्यांनी अत्यंत चांगल्या रीतीने केला. आणि आता त्यांचा वय झाला त्या पुरस्कार द्यावा म्हणून द्यायचा नाही तर त्यांचं काम बघून आणि त्यांची सेवा बघून द्यायचं. सर एक बार हिंदी में बोल देंगे जी बताइए. हिंदी में ये जो आज घोषणा की है ना अपने अवार्ड्स के लिए जी इसी को अगर आप हिंदी में तीनों जो भागी है अगर हिंदी दर्शकों के लिए भी अगर आप जरूर जरूर आप बताइए क्या बोलना है. क्या में लिखा है मतलब कि किन किन को इस बार अवार्ड्स प्रदान किए. बहुत है इतनी बड़ी लिस्ट है कि सारे की सारी पढ़नी पड़ेगी. नहीं नहीं इस बार जो तीन प्रमुख इस बार प्रमुख नाम है अनुपम खेर आशा भोसले अमजद अली खासाब ये प्रमुख है हमारे. तो इनके लिए तो मैं क्या बोलूँ तो दुनिया जानती है कि वो कैसे कलाकार हैं. और आशा भोसले हमारी बहन होने के बावजूद उसको क्यों दिया ये सवाल है. तो वो आशा भोसले हमारी बहन नहीं वो एक बहुत बड़ी कलाकार वो कलाकार को दिया जा रहा है. नाटक जेव्हा येतं तुम्ही खूप खुश होता त्या नाटकाला पाहून सुद्धा आणि त्याला पुरस्कार दिलेला आहे. नाट्यकर्मीने पुरस्कार मिळतो ती एक गोष्ट आली पण यावर कलाकारांनी तुम्ही पुरस्कार दिला आहे खूप चांगली गोष्ट आहे. नवीन कलाकार काय सांगा तुम्ही त्या नाटकाबद्दल पुरस्कार. मला असं वाटतं की कलाकार कलाकार म्हणजे नवीन असो जुना असो तो जर रंगमंचावरती जर आपलं उत्तम काम देत असेल तर त्याला पुरस्कार देऊन त्याचं प्रत्येकाने कौतुक करणं आवश्यक आहे. त्याला मला संधी मिळाली पहिली संधी मी तर सोनं केलं असं मला वाटतं. आता बड़े दादाजी की थॉट को आगे ले आए अब अभी उसको और आगे ले जा रहे थे उसके बारे में कुछ करना है. सभी लोगों को मंगेशकर परिवार जो है मेरे सभी बच्चे आशा जी के लड़के मीना जी के लड़के इस ट्रस्ट में सब काम करते हैं और सब कोशिश करते हैं प्रयत्न करते हैं कि ये ट्रस्ट और आगे बढ़े और कुछ अच्छा हो जाए. और फिर इसमें से काफ़ी जो मित्र लोग हैं हमारे वो भी साथ में आते हैं. और वह 75 साल में जो ट्रस्ट बहुत छोटी हालत में शुरू हुआ था उसका काफ़ी बड़ा रूप है अभी. और आपने फिर अगर सहयोग दिया तो और ट्रस्ट अच्छा काम करेगा. अगले साल के लिए विनती है कि उषा जी का नाम हमारी तरफ से आप स्वीकार करेंगे मतलब तो गर्मी तो सबको इनाम हो गया. देखिए क्या है कि मुझे भी अभी 60 साल हो गए गाते हुए. हम लोग सब ट्रस्ट के कोई अध्यक्ष है कोई सेक्रेटरी है तो वो खुद भी ले सकते हैं पर आशा जी ट्रस्ट में नहीं है और उसका इतना बड़ा काम है. मैं क्या बोलूँ आशा जी के काम के लिए आप ही मानते हैं आशा जी को. बताइए जैसे 75 अरे 75 साल तो आदमी जिंदा तक नहीं रहता तो 75 साल गा रहे हैं तो उसका कौतुक हम लोगों को करना चाहिए था वैसे हमने किया है. आशा जी को अवार्ड मिल रहा है उनका आपका फेवरेट गाना कौन सा है. क्या है कि उन्हें गाना मुझे बहुत पसंद है. एक ही गाना बोल के चांदा भी सुनते हैं गाना मुझे बहुत अच्छा लगता है. और फिल्मों के गाने तो बहुत सारे हैं इतने गाने हैं कि एक गाना ढूंढना बड़ा मुश्किल है. सारे गाने अच्छे हैं खास करके उसके स्टाइल में जो उसने गाने गाए हैं वो बहुत ही बढ़िया है. उसके जैसा कोई गाने एक हिंदी का फेवरेट बताइए ना. हिंदी का ओ मेरे सोना सोना रे सोना वो गाना मुझे अच्छा लगता है. आप अपने स्वर में गा के बताइए. नहीं जी अभी मेरा स्वर है नहीं. दादी सर आप कोशिश कर सकते हैं. नहीं जी आशा ताई का कोई मराठी गाना भी अगर आपको बहुत अच्छा लगता हो ये रघुनाथ बता सकते हैं उसी का म्यूजिक है. आशा जी तो मराठी में जितने गाने गाए इतने लोकप्रिय है कि यहाँ मराठी दो तीन लोग हैं तो कह सकते हैं कि हर गाना उसका लोकप्रिय है. उसका कौन सा अच्छा गाना गाया है मैं नहीं बोल सकता हूँ
क्योंकि पूरे बाकी गानों पे अन्याय होगा, तो जीवला का है उसने बहुत अच्छा गाया है। कोई तीन चार गाने जिनके मुखड़े बोल आपको बहुत पसंद हो और आपको लगता है कि सुर मिटल पे बैठे हैं इस गाने में? क्या होता है कि जैसे अमिताभ बच्चन जो आएगा बच्चा कौन सा अच्छा काम किया उन्होंने, तो उन्होंने सैकड़ों फिल्में का अच्छा काम किया, एक ही फिल्म का नाम लेके बाकी की फिल्मों पर अन्याय हो जाता है, वो मैं करना नहीं चाहता हूँ। आप तीनों पहले हम लोग दूर थे ना तो ऑडियो आ नहीं पाए। लता जी की तबीयत कैसी है और क्या वो शामिल होंगी और अभी आप बताएं? उसकी तबीयत तो ठीक है, तबीयत खराब नहीं है अभी, लेकिन उम्र के हिसाब से उसके अभी मर ज़्यादा है, तो थोड़ी देर के लिए भी आ सकती हैं, हो सकता है 3 घंटे भी बैठे और हो सकता नहीं भी आए, कुछ कह नहीं सकते। दीदी हमेशा होती है, एक साल नहीं आई थी लेकिन हमेशा होती है। यानी प्रत्येक गोष्टी मध्ये तेरा इन्वॉल्व असतात ना, म्हणजे प्रत्येक नावाचं सिलेक्शन, प्रोग्राम कसा असावा, कोणी जायचं, कोणी काय परफॉर्म करायचं, कार्ड कसं प्रिंट झालं पाहिजे, ए टू झेड। सो म्हणजे जसं मी उषाजांना भय्यू म्हणतो, जसं उषाजांनी सांगितलं तसं जर तब्येत बरी असेल तर नक्की निश्चित, म्हणजे 100% म्हणजे नॉट रिअली, आय एन्जॉय इट। हां ऍब्सोल्युटली, बिकॉज एक कलाकार एक स्टूडेंट ऑफ म्युझिक और क्या चाहिए कि यू नो ऐसी माहौल में रहना और यही माहौल पसंद है, इसके अगर ये माहौल ना हो तो कुछ और घटने लगेगा। थैंक यू सर।